क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि स्पेस की आवाज कैसी होती है? तो आपको बता दूं कि स्पेस पूरी तरह से शांत होता है और यहाँ हवा मौजूद नहीं है, क्योंकि स्पेस एक वैक्यूम है और ध्वनि तरंगे वैक्यूम के माध्यम से यात्रा नहीं कर सकती हैं। लेकिन फिर भी स्पेस में मौजूद रेडियो वेव्स के द्वारा वस्तुओं की आवाज को सुना जा सकता है और वैज्ञानिकों ने इसी तरह स्पेस से आने वाले रेडियो वेव्स को साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया है। तो चलिए अंतरिक्ष में मौजूद उन रहस्यमयी आवाजों को सुनते हैं।